देखो हम लोग टेंट के अंदर है और बारिश पूरा बाहर गिर रहा है। हम लोग आज उधर टेंट डालेंगे बीच के से समुंदर की इधर चलते हैं, देखते हैं टेंट डाल के दरवाजा किधर देख रहा था? हाँ, अब ये आगे में लगेगा। हाँ, वो बीच वाला लॉक करके आ जाओ। इसका डंडी है ना, वो लॉक करके आ जाओ। ये वाला। लॉक है ना उसमें, ब्लू कलर का लॉक है ना। प्रॉब्लम है लो भाई, हम लोग का टेंट तैयार हो गया। ये देखिए ऐसा हम लोग का उधर अंकल के पहचान के है, उधर हम लोग रुकते हैं। आज हम लोग एक टेंट डाला है, देखिए ये अपना टेंट और ये समुंदर। ये हमारा टेंट समुंदर किनारे। तो हवा आएगी तो उड़ जाएगा, हवा बहुत है। हवा बहुत है। अरे यार अच्छा लग रहा, मस्त है कि क्या हो गया? आज तेरा ही नक्शा कर लिया। किधर से आप लोग? हम लोग ये क्या अंडमान अंडमान हम लोग अंडमान निकोबार से आया।
सर ओ अच्छा अच्छा क्या मस्त हो गया ना मतलब हम बोले ना साथ ही हाँ वही लगा था ना वो लेकिन वो बहुत पैसा लेता है आराम से बैठो सो जाओ। कितना भी बारिश होगा ना पानी नहीं होता अंदर तो भी ये भी क्लोज रहते रात को। हाँ उसको बंद करके अंदर आने का कोई चांस नहीं मच्छर वगैरह रहेगा ना कुछ भी अंदर आने का चांस नहीं। नहीं ये ऊपर क्यों रखा है लोग ने कि बारिश का पानी अगर आता है इधर नहीं आया। देखो हम लोग टेंट के अंदर है और बारिश पूरा बाहर गिर रहा है हम लोग ने सोचा था कि आज समुंदर के किनारे ही रात में टेंट डाल के स्टे करेंगे रहेंगे लेकिन जो लगातार बारिश थी वो बहुत ही बारिश थी और हवा भी है ना तेज़ आ रही थी तो हम लोग ने फिर वहाँ से टेंट निकाल के हम लोग जहाँ पे हम लोग रुके हैं वहीं पे जाएंगे तो यहाँ पे जो बारिश और हवा जो तेज़ थी ना उसमें टेंट उड़ भी जाएगा बोल नहीं सकते था क्योंकि हम लोग समुंदर के बराबर किनारे थे रात में ज़्यादा अगर बारिश होती तो हम लोग को बहुत परेशानी होती इसलिए हम लोग ने टेंट खोल के हम लोग वहाँ पे नहीं रुकने का निर्णय ले लिया। यहाँ पे इतना बारिश थी ना और हवा बहुत ही बारिश और बहुत ही हवा थी और समुंदर के किनारे टेंट हम लोग का कितनी बार है ना हिल गया था हवा से तो हम लोग ने सोचा यहाँ से निकलेंगे यहाँ पे
रुकेंगे नहीं, क्योंकि इतने बारिश में हम लोग नहीं रुक पाएंगे और बाजू में समुंदर भी था। इसलिए हम लोगों ने क्या किया, ये टेंट खोल के हम लोग जहाँ पे रुके हैं वहीं जाने का निर्णय ले लिया। नहीं तो हम लोग का प्लान था कि आज समुंदर के किनारे ही टेंट डालेंगे, लेकिन बारिश की वजह से और तेज़ हवा की वजह से हम लोग को ये सब नहीं हुआ नहीं हम लोग से। तो हम लोगों ने वापस जहाँ पे रुके हैं वहीं जाने का निर्णय ले लिया।